तो आज हम देखेंगे कि किट और हेड की फिटिंग देखेंगे। तो देखिए आप देखिए ये साफ़ हो चुका है, कैसे चमक रहा है। आप इसे भी साफ़ कर लें ब्रश के साथ। और इस तरह साफ़ कर सकते हैं इसे। देखिए ये बाहर से साफ़ हो चुका है। अब इसके आप ये छेद ये दिख रहे हैं आपको, ये भी साफ़ कर सकते हैं। आप दोस्तों ये देख सकते हैं हेड एक कार्बन जमा हो चुका है इधर। अब इसे पेट्रोल या किसी और डीजल की मदद से साफ़ कर सकते हैं। पहले पेट्रोल लगा लीजिए, उसके बाद ब्रश या किसी और चीज़ से अच्छी तरह से साफ़ कर लीजिए इसे। आप जैसे देख सकते हैं अभी ये साफ़ हो चुका है अच्छे से। तो आप अभी ये वाल सील अगर लीक है तो चेंज कर सकते हैं आप। ये यहाँ पे ये मैं पुराने निकाल चुका हूँ, आप देख सकते हैं। इसकी जगह हम नए डालेंगे, ये दोनों नहीं। आप देखिए नए डाल सकते हैं। पहला डाल चुका है और दूसरा आप देख सकते हैं। ये देख डाल चुके हैं ये न्यू सील, वाल सील। तो आप देख सकते हैं ये वाल। अब मैं इस फिटिंग बताता हूँ इसे कैसे करना है। ये छोटा वाल, ये छोटे वाली साइड में देखिए इसकी ये ऐसे आवाज़ आनी चाहिए, वरना ये गाड़ी कंप्रेशर नहीं बनाएगी। ये दूसरा फिटिंग करते हैं। ये देख कैसे ऐसे आवाज़ आनी चाहिए, अगर नहीं आएगी तो ये गाड़ी कंप्रेसर नहीं बनाएगी। ये वाल सील में पहले लगा चुका हूँ, अभी इसे वापस लगा दें। आप देखिए इधर ये इसे कैसे लगाते हैं। ये दो रिंग से हैं, इसे पहले दबा लीजिए किसी औजार से। मेरे पास औजार नहीं है तो मैं इसी से बता देता हूँ आपको। यहाँ रखिए आप ये दोनों। और नीचे गिर गया, अभी निकाल देते हैं। अब इसकी मदद से अभी इसे दबाइए और ये फिट हो जाएगा अपनी जगह पे। एक फिट हो चुका है और दूसरे को बता देता हूँ।
आप देख सकते हैं ये फिट हो चुके हैं। अब ये कैम शाफ्ट की बारी। अब इसे अच्छी तरह से साफ कर लें। ये बैठ चुका है अपनी जगह पर। अभी आप सेट कर सकते हैं। हो चुके हैं सेट। अब नट लगा लीजिए इसके। ये आप देख सकते हैं पिस्टन। अब इसके ऊपर रिंग लगाएंगे हम। ये साफ़ कर चुके हैं हम अच्छे से। ये पिस्टन रिंग जो हमने यामातो शोरूम से मंगवाई है। आप देख सकते हैं इसे।